हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही आसान और ज़बरदस्त नुस्खा लेकर आई हूं, जिसे आप आसानी से जो जोड़ों का दर्द होता है उसे आप छुटकारा पाएंगे। एक ऐसा अनाज आपके साथ शेयर करने वाली हूं जो कई रोगों से आपको छुटकारा देगा, कई समस्याओं को सिर्फ एक अनाज जड़ से ख़त्म करेगा। इतना असरदार और इतना पावरफुल होता है यह अनाज, इतना पावरफुल होता है कि कई रोगों को जड़ से ख़त्म करता है। यदि आप इसका सप्ताह में ज़्यादा नहीं 2 से 3 दिन सेवन करते हैं तो यकीन मानिए यह अनाज कई रोगों को जड़ से ख़त्म कर सकता है। यह अनाज बच्चों या बड़ों सभी को आप दे सकते हैं, सभी इस अनाज को खा सकते हैं और आप कई बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। इतना पावरफुल और इतना आसान बनाना इससे है और इतना पावरफुल होता है यह अनाज, इतना पावरफुल होता है यह अनाज। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम भी पाया जाता है, साथ ही साथ यह हड्डियों के दर्द को जड़ से ख़त्म करता है। इसमें विटामिन सी पाया जाता है जो हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है, विटामिन सी पाया जाता है जो जोड़ों को दर्द को जड़ से ख़त्म करता है। फ्रेंड्स, यदि आपको आलस होता है, कमज़ोरी होती है, थकान होती है, कोई काम करने की इच्छा नहीं होती है, खून की कमी है, आपका जो शरीर में गैस की प्रॉब्लम हो गई है, कब्ज की समस्या है, इन सभी समस्याओं को जड़ से ख़त्म करता है यह अनाज। इस अनाज का नाम है रागी। आसानी से मार्केट में यह अनाज मिल जाता है और इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी भी पाया जाता है जो हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छा तो होता ही है और हड्डियों को दर्द को जो जड़ से ख़त्म करता है। यदि आपको आलस ज़्यादा आता है, कमज़ोरी आती है, थकान होती है तो उस समय हमें रागी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। रागी बहुत ही अच्छा होता है। आप बड़े और बच्चे सभी को दे सकते हैं। चाहे तो आप इसका हलवा बनाकर खा सकते हैं रागी को, या आप चाहे तो इसे खीर के रूप में ले सकते हैं, इसका खिचड़ी भी बनाकर खा सकते हैं। किसी न किसी रूप में रागी का सेवन हमें ज़रूर करना चाहिए ताकि जो हम इन सभी समस्याओं से जो जूझ रहे हैं उससे हम दूर कर सकेंगे, इससे आसानी से छुटकारा पा सकेंगे। इसलिए रागी का सेवन करना हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। रागी बहुत ही अच्छा अनाज है और जो रागी में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। रागी का जो आप हलवा बनाकर खाएंगे या आप ऐसे भी रागी को भूनकर भी कई लोग खाते हैं, इसे भूजा जिसे बोलते हैं उस तरीके से रूप में, किसी न किसी रूप में रागी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। कई लोगों तो रागी को ऐसे धो देते हैं और पानी में रात भर के लिए डुबो देते हैं और उसका पानी भी पीते हैं। ऐसे करने से भी जो गैस की समस्या होती है वो भी जड़ से ख़त्म होता है, पाचन शक्ति मजबूत होता है और कब्ज की समस्या बिल्कुल भी नहीं होगा। पेट अच्छी तरीके से साफ़ होती है और जितनी भी जोड़ों के दर्द की समस्या है वो बहुत जल्दी इससे दूर होता है। और ताकत का खजाना है इसमें काफ़ी, इसमें खाने से एनर्जी महसूस होगा, आपको ताकत अच्छा मिलता है। ताकत का खजाना है, भरपूर मात्रा में इससे हमें ताकत मिलता है जो हमारे सेहत के लिए बहुत ही हष्ट पुष्ट हमारे सेहत को रखता है और बहुत ही अच्छा होता है। बच्चे और बड़े आप सभी को दे सकते हैं रागी। किसी न किसी रूप में हमें रागी अनाज का सेवन करना चाहिए अपने सेहत के लिए, कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए और जोड़ों के दर्द को जड़ से ख़त्म करने के लिए, और साथ ही साथ हड्डियों में जो कमज़ोरी है, ताकत नहीं आती है, उठने बैठने में परेशानी होती है, खून की कमी है और आपको जो टांगों में चुभन होती है, दर्द जो, उसे भी दूर करता है। साथ ही साथ जो शरीर में झटका आता है दर्द, उसे भी आसानी से यह ख़त्म करता है रागी। हाथ पैर में सुन्न हो जाता है, कनकनी आती है, झिनझिनी आती है तो उसमें भी रागी का सेवन करना बहुत ही अच्छा होता है। इतना असरदार और इतना पावरफुल होता है यह अनाज जो हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, जितना हो सके इसे शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि हमारा जो भी न्यू वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिल सके। नमस्कार।